आज हम बात करेंगे रेडिकॉफ एलडी के बारे में, एक नया और प्रभावी कफ सिरप। इसमें क्या है, कैसे काम करता है और आपके लिए क्यों महत्वपूर्ण है, इस पर चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले रेडिकॉफ एलडी में क्या-क्या है? इस सिरप का मूल मंत्र है लेवोड्रोप्रोपिजिन और क्लोरफेनिरामाइन मैलेट। लेवोड्रोप्रोपिजिन, जो कि 30 mg की मात्रा में है, वह एक कफ सप्रेसेंट है। ये आपके सूखे कफ को दबाने में मदद करता है। क्लोरफेनिरामाइन मैलेट, जो कि 2 mg की मात्रा में है, ये एक एंटीहिस्टामाइन है। इससे आपको एलर्जी के लक्षण जैसे कि छींकना, खुजली और बहती नाक में आराम मिलता है। रेडिकॉफ एलडी आपके कफ रिफ्लेक्स मार्गों की संवेदनशीलता को कम कराने में प्रभावी है, जिससे सूखी और असुविधाजनक खांसी से राहत मिलती है। रेडिकॉफ एलडी का इस्तेमाल आपके हेल्थ केयर प्रोफेशनल की सलाह लेकर करें। धन्यवाद।